الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أفضل بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم محترم حضرات ذی الحج کا مہینہ شروع ہونے والا ہے اور اس مہینہ میں دو اہم عبادات ہیں حج اور قربانی پہلے حج سے متعلق کچھ معروضات پیش کی جائیں گی اور پھر قربانی سے متعلق تو آج ہم حج کی تمہید گویا باندھیں گے اس ماہ مبارک میں بیت اللہ شریف کی تعمیر بھی ہوئی اس لیے ہم اپنی بات کو بیت اللہ شریف کی تعمیر سے شروع کر رہے ہیں بیت اللہ شریف کے بارے میں حکیم الاسلام قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی ایک عجیب عبارت ہے فرماتے ہیں کہ بیت اللہ اول عالم بھی ہے اور اصل عالم بھی اسی طرح مرکز عالم بھی ہے اور وسط عالم بھی چار باتیں آپ نے ارشاد فرمائی کہ بیت اللہ اول عالم بھی ہے اصل عالم بھی ہے یعنی جہان میں سب سے پہلے بننے والی جگہ بھی بیت اللہ ہے سارے جہان کی بنیاد بھی بیت اللہ ہے اس طرح مرکز عالم بھی ہے اور سارے جہان کے درمیان میں بھی بیت اللہ واقع ہے سب سے پہلی بات آپ نے فرمائی کہ یہ اول عالم ہے قرآن کریم میں اللہ جل شانہ فرماتے ہیں ان اول بیت وضع للناس سب سے پہلے زمین پر جو گھر بنایا گیا ہے لوگوں کے لیے وہ بیت اللہ ہے علماء نے لکھا ہے کہ جب اللہ جل شانہ نے اس کائنات کو بنانا چاہا تو سب سے پہلے بیت اللہ کی سرزمین کو بنایا چنانچہ لکھا ہے کہ آثار صحابہ سے یہ بات ثابت ہے کہ عناصر اربع میں سے اللہ جل شانہ نے سب سے پہلے پانی کو بنایا پھر جب اللہ نے پانی پر زمین کو بچھانا چاہا تو جس جگہ پر اس وقت بیت اللہ ہے اس جگہ پر تھوڑا سا پانی بلند ہوا پھر یہ جگہ بھر گئی پھر پانی نے ٹکرانا شروع کیا اور گاڑا ہونا شروع ہوا پھر وہ سخت ہو گیا حتیٰ کہ اینٹ کی مانند ہو گیا پھر اللہ جل شانہ نے اس کو بڑھایا اور پانی میں سے ایک حصے پر پھیلا دیا اب وہ حصہ زمین کہلاتا ہے اور باقی تین حصے پانی ہیں تو اصل جو زمین کی بنیاد ہے وہ بیت اللہ ہے اب اگر آپ غور فرمائیں تو بیت اللہ کی سرزمین ہی آگے بڑی اور ساری دنیا میں پہنچی تو اول جو چیز بنی وہ بیت اللہ ہے بیت اللہ کی سرزمین ہے لہذا بیت اللہ اول عالم ہے اس عالم میں بننے والی پہلی جگہ ہے اور اصل عالم بھی ہے اصل عالم کیوں ہے اصل عالم ایک تو اس لیے کہ ساری زمین اسی سے بنی ہے دوسرا اس لیے کہ ہم بھی تو زمین سے بنے ہیں جیسا کہ حدیث پاک میں ہے کلکم بنو آدم و آدم من تراب تم سب کے سب آدم علیہ السلام کی اولاد ہو اور آدم علیہ السلام مٹی سے بنے ہیں
और इस सारी ज़मीन की असल बैतुल्ला है, तो हम सब के असल मट्टी है और उसके असल बैतुल्ला की ज़मीन है, तो गोया हम सब की असल भी बैतुल्ला हुई। तो बैतुल्ला जो है ये अव्वले आलम भी है और असले आलम भी है। और फिर एक ज़ाब्ता है कि हर चीज़ अपने असल की तरफ लौटती है। इंसान है, मट्टी की तरफ जाता है और मट्टी में भी असल तो बैतुल्ला है, लिहाजा इसी वजह से हर इंसान के दिल में बैतुल्ला की तरफ जाने की तमन्ना है और हर इंसान बैतुल्ला की तरफ खींचता है। ईमान वाला ईमान की बुनियाद पर खींच रहा है, और अगरचे कोई मोमिन नहीं है आज भी इस गए गुज़रे वक्त में भी सारी दुनिया, वो लोग भी जो बैतुल्ला के दुश्मन हैं, वो भी बैतुल्ला तक पहुंचना चाहते हैं, क्योंकि हर शय अपने असल की तरफ लौटती है। और मुसलमान तो उसकी तो कैफियत ये है कि जब तक इंसान बैतुल्ला को देखता नहीं उस वक़्त तक तो तरसता है, और जब बैतुल्ला को देख ले तो फिर तड़पता है। तीसरी बात शेख ने ये फरमाई कि बैतुल्ला वस्ते आलम भी है। बैतुल्ला को अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया के दरमियान में बनाया है। बड़ी अजीब बात है कि ज़मीन का आगाज़ यहाँ से हुआ, फिर इसके चारों तरफ ज़मीन फैला दी गई। लिखा है कि ये जो बैतुल्ला है इसकी बुनियादें फरिश्तों ने भरी हैं और तामीर इसको सबसे पहले आदम अलैहिस्सलाम ने किया है, और फरिश्तों ने इसकी बुनियादें कहाँ तक भरी हैं? लिखा है कि इसकी बुनियादें तहत सरा तक हैं, और जिस तरह ये नीचे है ना तहत सरा तक, इसी तरह अर्श मुअल्ला तक भी है। यानी बैतुल्ला सिर्फ इस कोठे का नाम नहीं है, बैतुल्ला ये जगह, इस पर जो तामीर हुई है वो तामीर तो थोड़ी सी जगह में है, मगर यही जगह तहत सरा से लेकर अर्श मुअल्ला तक इस सारी जगह में बैतुल्ला है। यही तो वजह है कि अगर एक आदमी फ़िज़ाओं में सफ़र करे और सैकड़ों किलोमीटर ऊपर चला जाए तो सैकड़ों किलोमीटर ऊपर जाकर भी वो सामने ही मुंह करता है, ज़मीन की तरफ नहीं मुंह करता। उसके गोया के क़िबला, बावजूद इसके कि सैकड़ों मील क़िबला नीचे रह गया ये कोठा ये मकान, मगर इसके बावजूद वो उसी की तरफ मुंह करके नमाज़ पढ़ता है। इसी तरह वो बहरी बेड़े जो समंदरों में सफ़र करते हैं, ख़ा वो समंदरों की तहों में चले जाएं, तब भी उन पर नमाज़ पढ़ने वाले बैतुल्ला ही की तरफ मुंह करके नमाज़ पढ़ते हैं। तो मालूम होता है कि ये बैतुल्ला तहत सरा से लेकर अर्श मुअल्ला तक है। फिर इसको हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने तामीर कर लिया। इसके इस आयत के तहत मुफस्सिरीन ने एक बात और भी लिखी है, इन्ना अव्वला बैतिन, के सबसे पहला घर, के ज़मीन की सबसे पहली ज़रूरत अल्लाह ताला की इबादत के लिए उसके घर को तामीर करना है। लिहाजा बैतुल्ला तामीर हुआ और आज तक बैतुल्ला है। तो ये जो बैतुल्ला है, फिर एक बात और भी समझने की है कि ये सिर्फ कमरे का नाम नहीं है, इमारत का नाम बैतुल्ला नहीं है, बल्कि असल तो ये है कि ये जो बैतुल्ला है या ये जो कमरा है ये तजल्ली गाहे रब्बानी है। इस पर अल्लाह जल्ला शानहू अपनी वो तजल्ली डालते हैं जो अकरब इलज़ात है, और वो तजल्ली बैतुल्ला पर मौजूद है, उसी तजल्ली को हम सजदा करते हैं।
اور تجلی کو سجدہ کرنا گویا عین ذات باری تعالیٰ کو سجدہ کرنا ہے۔ تجلی ہوتی کیا ہے؟ کہتے ہیں کسی چیز میں اپنا عکس ڈالنا، اس کو تجلی کہتے ہیں۔ تو بیت اللہ ایک ایسا آئینہ ہے جس میں اللہ جل شانہ نے اپنا عکس ڈالا ہے، اور اسی اللہ کے عکس کو ہم سجدہ کرتے ہیں، اور یہ مالک کا انتہائی کرم ہے کہ اس نے بیت اللہ پر اپنا عکس ڈال دیا۔ ورنہ اللہ کی ذات اتنی لطیف غیب در غیب ہے، اس کو سجدہ کرنا کیسے ممکن تھا؟ کیونکہ نہ تو اس کو دیکھنا ممکن تھا، نہ اس کا وجود اس طرح کا ہے کہ اس کو دیکھا جا سکے، اس کی طرف منہ کیا جا سکے۔ یہ تو مالک نے احسان فرمایا کہ اس بیت اللہ پر اپنا عکس ڈالا، اور عکس ایک عجیب چیز ہوتی ہے۔ کہتے ہیں کہ عکس کتنی ہی بڑی چیز کا ہو، چھوٹی سی چیز میں آ جاتا ہے۔ دیکھیے سورج کتنا بڑا ہے، اس زمین سے بھی بہت زیادہ بڑا ہے، لیکن اگر آپ ایک آئینہ سورج کے سامنے رکھ دیں تو پورا سورج آپ کو اس آئینے میں نظر آنے لگے گا۔ تو گویا کہ سورج تو نہیں اس کے اندر آ گیا، سورج کا عکس اس آئینے میں آ گیا۔ اب آئینہ کتنا ہی چھوٹا کیوں نہ ہو اور سورج کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، اس میں آ جائے گا۔ بس اسی طرح یہ جو بیت اللہ ہے، اس پر اللہ جل شانہ نے اپنا عکس اتار دیا تاکہ بندے اس کو دیکھ بھی سکیں، اس کی طرف جھک بھی سکیں، اور میری عبادت بھی کر سکیں۔ کیونکہ ویسے تو ہم اس کو دیکھ نہیں سکتے تھے، وہ سراپا نور اور ہم سراپا ظلمت۔ اب اللہ تعالیٰ نے تجلی اس پر اتار دی تاکہ ہم اس کی عبادت کر سکیں۔ اب یہ جو ہم عبادت کرتے ہیں، یا بیت اللہ کا طواف کرتے ہیں، یا بیت اللہ کی طرف منہ کر کے سجدہ کرتے ہیں، تو یہ ہم اصل میں اللہ تعالیٰ کی ذات کے اس عکس کو، ان تجلیات کو سجدہ کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی تجلیات بیت اللہ پر پڑ رہی ہیں۔ اب عجیب بات ہے کہ بیت اللہ جو ہے، یہ ہماری جسمانی اصل بھی ہے کیونکہ زمین اس سے بنی ہے، اور روحانی اصل بھی ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ کی جو تجلیات ہیں وہ اس پر پڑ رہی ہیں، اس لیے یہ ہماری جسمانی اصل بھی ہے اور یہ ہماری روحانی اصل بھی ہے۔ اور پھر یہ فرمایا شیخ نے کہ یہ وسط عالم بھی ہے، کیونکہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اے اہل مکہ، تم زمین کے وسط میں ہو۔ اس سے معلوم ہوا کہ بیت اللہ وسط عالم بھی ہے، اور اصول بھی ہے کہ مرکز جو ہوتا ہے وہ درمیان میں ہو، کیونکہ درمیان میں ہی جو چیز چھوڑی جائے گی اب وہ چاروں طرف پھیلے گی۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے جو عالمی نبی ہیں ان کو بھی مکہ مکرمہ میں بھیجا، کیونکہ عالمی قبلہ یہاں ہے، یہ امت عالمی امت ہے، یہ دین عالمی دین ہے، لہٰذا نبی بھی جو تھا عالمی نبی، اس کو بیت اللہ میں مکہ مکرمہ میں بھیجا تاکہ وہاں سے جو آواز نکلے گی وہ ساری دنیا میں پہنچے گی۔ اِنَّ اَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ مُبَارَكًا وَهُدًى لِّلْعَالَمِينَ۔ پھر فرمایا اس میں برکت بھی ہے اور ہدایت بھی۔ یہ جو برکت ہوتی ہے، اس کا تعلق عام طور پر مادیت کے ساتھ ہوتا ہے، مادیت پر برکت کا لفظ بولا جاتا ہے۔ اللہ اس کے عمر میں برکت دے، اللہ اس کے زندگی میں برکت دے، اللہ اس کی صحت میں برکت دے، اللہ تعالیٰ مال جان میں برکت دے۔ برکت کا لفظ مادی چیزوں پر بولا جاتا ہے، اور ہدایت کا لفظ معنوی چیزوں پر بولا جاتا ہے۔ تو بیت اللہ میں برکات بھی ہیں اور بیت اللہ میں ہدایت بھی ہے۔ تو بیت اللہ وسط عالم بھی ہے اور مرکز عالم بھی، کیونکہ ساری یہ جسمانی مرکز بھی اور روحانی مرکز بھی، کہ ساری دنیا یہیں جمع ہوتی ہے۔ مبارکم وہدل للعالمین، یہ برکت والا بھی ہے
और हिदायत भी है। अब बरकत भी देख लीजिए कि अल्लाह ताला के पाक पैगंबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की, या अल्लाह इसके अहल को रिज़्क अता फरमा और रिज़्क भी फलों से, और इसके अहल को फलों से रिज़्क अता फरमा। अब ये दुआ भी अजीब थी और कहाँ थी, गैर ज़रईन इंद बैतिकल मुहर्रम, ऐसी जगह जहाँ कोई खेती बाड़ी भी नहीं, कोई भी नहीं, वहाँ फलों के रिज़्क की बात हो रही है। लेकिन दुआ ऐसी कबूल हुई कि आज वो ताज़ा फल दुनिया में कहीं और मिले या ना मिले, बरकत है वहाँ पर वो फल मौजूद है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल हो गई। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी इस घर को तामीर किया था, आगे चल कर बात करेंगे। तो पहली बात मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि बैतुल्लाह शरीफ अव्वल आलम भी है कि सबसे पहले बनाया गया है, और असल आलम भी है क्योंकि हम सब की असल है, मरकज़ आलम भी है इसलिए कि मरकज़ी नबी यहाँ पर भेजा गया, और वस्त आलम भी है कि यहीं से सारी दुनिया में हिदायत फैल रही है। और तो अल्लाह ताला ने ये बैतुल्लाह बनाया और फिर इसमें बरकतें रखी और हिदायत रखी, लिल आलमीन, किन के लिए, जहान वालों के लिए, आलमीन का लफ्ज़ फरमाया। ये बैतुल्लाह जो है ये तमाम जहान वालों का क़िबला है। वज़ा लिन्नास लिल्लज़ी बिबक्कत मुबारकों व हुदल लिल आलमीन, इस पर आगे चलकर बात करते हैं। तो मैं अर्ज़ कर रहा था अल्लाह ताला ने तीन मरकज़ हमें अता फ़रमाए, आलमी किताब कलामुल्लाह, ज़िक्रा लिल आलमीन जिसके बारे में फ़रमाया, बैतुल्लाह जिसके बारे में फ़रमाया हुदल लिल आलमीन, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके बारे में फ़रमाया रहमतुल लिल आलमीन। तो ये जो क़िबला है बैतुल्लाह, अव्वल आलम भी है, असल आलम भी है, वस्त आलम भी है, और मरकज़ आलम भी है। अल्लाह ताला ने इसमें बरकतें भी दी हैं, ज़ाहरी एतबार से भी, मादी एतबार से भी, हुदल लिल आलमीन, और ये इंसानियत के लिए हिदायत भी है। अल्लाह ताला ने हमें जो नबी अता फ़रमाए हैं वो भी जहान के लिए, तमाम जहानों के लिए रहमत हैं, और हमें जो कलाम अता फ़रमाया है वो कलाम भी सारे जहानों के लिए नसीहत है। अब इसका जोड़ कैसे लगेगा जो मैं बात करना चाह रहा था कि हमने जो बात की है इसमें है वुज़िअ लिन्नास, कि पहला घर जो है अल्लाह का ये लोगों के लिए बनाया गया है, लिन्नास का लफ्ज़ लाया गया, वुज़िअ लिल अरब या वुज़िअ लिल अजम नहीं कहा गया, बल्कि वुज़िअ लिन्नास, और इसी तरह आगे हुदल लिल आलमीन का लफ्ज़ इस्तेमाल करके ये बात बतलाई कि ये जो बैतुल्लाह है ये सारे जहान वालों का बैतुल्लाह है, अरब व अजम का बैतुल्लाह है, और सारे जहान वालों के लिए ये हिदायत का क़िबला है। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने जब दूसरी मरतबा इसको तामीर कराया, तो तामीर कराते वक्त अल्लाह ताला ने उसी नबी से तामीर कराया, इब्राहीम अलैहिस्सलाम से, जिनको तमाम अक्वाम आलम मानती हैं। इसलिए जब उनसे मुतालिक बात की तो वुज़िअ लिन्नास था ना, कि हमने इंसानियत के लिए इसको बनाया है, कहा इन्नी जाइलुका लिन्नासी इमामा, हमने उन इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इंसानियत का इमाम बनाया है। तो क़िबला भी इंसानियत का क़िबला था,
अल्लाह ताला ने जो मुअज्जिन था, जिसने वाज़िन, जिसने आज़ान दी, आवाज़ लगाई बैतुल्ला में जमा होने की, वो मुअज्जिन जो था वो भी इंसानियत का इमाम था। यहूदो नसारा के अलावा बाकी भी बहुत सारी कौमें ऐसी हैं कि वो भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इमाम मानते हैं। ये और हम तो हैं ही मिल्लत इब्राहिमी के मानने वाले, क्योंकि हम उम्मत हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और मिल्लत हैं हम इब्राहीम अलैहिस्सलाम की। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मुसलमान भी मानते हैं और बाकी अक्वाम भी मानते हैं। तो अल्लाह ताला ने हमें जो क़िबला अता फ़रमाया वो क़िबला बरकत वाला भी है और हिदायत वाला भी है सारे जहानों के लिए। फिर उस क़िबले का जो मुअज्जन है वो भी सारे जहान वालों के लिए है। अब अल्लाह तबारक व ताला ने इस बैतुल्ला में फिर जो बंदगी रखी वो भी एक बड़ी अजीब है। एक तो ये कि इस बैतुल्ला में हज के मौका पर जो इज्तिमा होता है वो आलमी इज्तिमा है। अव्वल तो यहाँ बहुत सारे गैर मुस्लिम भी आए हुए होते हैं, वो आते जाते रहते हैं, लेकिन अगर उनको अलहदा कर दिया जाए फिर भी दुनिया के हर कोने में मुसलमान मौजूद हैं और मुसलमान इंतहाई कोशिश मेहनत करके इस बैतुल्लाह तक पहुंचते हैं। तो यहाँ पर एक आलमी इज्तिमा होता है और उस आलमी इज्तिमा का बड़ा अजीब मंज़र है। पहला मसला तो ये है कि आलमी इज्तिमा में आलमी मसावात का दर्स देने के लिए अल्लाह जल्ला शानहू ने इस बैतुल्ला में हाजिर होने के लिए जो एहराम, जो लिबास बनाया है वो आलमी बनाया। सब लोग एक ही तरह का लिबास पहने ताकि इन सब का ज़ाहिर एक हो जाए, सब लोगों की ज़बान पर एक ही कलिमा हो, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, ताकि लोगों का ज़ाहिर भी एक हो और लोगों का बातिन भी एक हो। मैदान अरफात में तो ये मंज़र और भी ज़्यादा अजीब हो जाता है कि सब लोगों का एक ही नारा, सब लोगों का एक ही लिबास, एक ही जगह पर सब लोगों का इज्तिमा। तो अगर भाईचारा, अखुवत, मसावात की दुनिया में कोई मिसाल कहीं पर मौजूद है तो वो सिर्फ बैतुल्ला के क़ुरब में है, मैदान अरफात में है, मस्जिद हरम शरीफ में है, कि वहाँ सही इसका नमूना सामने आता है कि एक ही सफ़ में खड़े हैं महमूद और अय्याज़ के लिबास भी सबके एक जैसे, ज़बानों पर तराना भी सबके एक जैसा और वक्त भी एक जैसा। तो आलमी मसावात का जो सबक दुनिया को मिला वो भी इस आलमी घर से मिला। तो हमारा नबी भी आलमी, हमारा क़िबला भी आलमी और हमारा जो क़ुरान है वो भी आलमी, हमारी इबादत जो है वो भी आलमी। फिर इसमें एक दूसरा मसला भी है, वो ये है कि इस आलमी इज्तिमा में जो दर्स दिया जा रहा है वो दर्स भी आलमी है कि दूसरों को अपने जैसा समझो, दूसरों के साथ हुस्न सलूक करो। तो आलमी क़िबला हज के मौका पर सारी दुनिया के इंसान वहाँ पर जमा होते हैं और आलमी भाईचारे का सबक दिया जाता है। हुदल्लिल आलमीन फीही आयातुम बयिनात, उसमें आयात भी हैं, निशानियाँ हैं। निशानियों के ज़िमन में उलमा ने बहुत सारी बातें लिखी हैं। एक अहम बात यह है, आयातुम बयिनात, कि इसमें अल्लाह ताला की कुदरत के बहुत से निशानात हैं।
उन कुदरत के निशानात में से एक निशान ये भी है कि ज़मीन तो है गैर अज़ीज़र, कि वहाँ कोई चीज़ पैदा नहीं होती, मगर सारी दुनिया में सबसे ज़्यादा तरोताज़ा सब्ज़ी हो या फल हो वो वहाँ मिलते हैं, हालांकि वादी गैर अज़ीज़र है। तो ये भी आयत आयात बयीनात हैं। इस तरह दुनिया में जब भी किसी जगह पर लोगों का इख्तिलात हो, लोगों की कसरत हो, तो वहाँ झगड़े आम होते हैं और लोग भी फिर इतने मुख्तलिफ कौमें, इतने मुख्तलिफ कबीले, सारी दुनिया से रंगो नस्ल के एतबार से, लोगों में मिजाज के एतबार से बड़ा अजीब व गरीब फ़र्क, और एक ही जगह पर सब अरकान अदा करने हैं, एक ही वक्त में अदा करने हैं, इसके बावजूद वहाँ पर लड़ाई और झगड़े का ना होना, फी ही आयातुम बयीनात, ये भी आयात बयीनात है। और फिर इसी पर बस नहीं, मर्द और औरत का इख्तिलात, मर्द और औरत का इतना तवील इख्तिलात कि सारा वक्त मताफ में मर्द भी हैं और औरतें भी, और एक दूसरे से जिस्म जुड़े हुए हैं, कंधे से कंधा लग रहा है, कभी बाजू टकरा रहा है, कभी पांव टकरा रहा है, मगर इसके बावजूद कोई हादसा पेश नहीं आता। फी ही आयातुम बयीनात, इसमें आयात बयीनात हैं और उनमें एक मकाम इब्राहिम भी है। आगे फरमाया वमन दखलहू काना आमीना, जो इसमें दाखिल होता है अमन में आ जाता है, वो हर किस्म के फसाद से भी अमन में आ जाता है, और फसाद से अमन में आने के साथ साथ अपने नफ्स की शरारतों से भी अमन में आ जाता है। लिहाजा बैतुल्ला शरीफ की तरफ जाना, उसकी रगबत करना, उसका मेलान करना, उससे हम सब के लिए ज़रूरी है कि बैतुल्ला की तरफ जाने की तैयारी करें। वो हमारी असल है, वो हमारे ईमान का मरकज़ और मुंबा है, तो उसमें जाने के लिए हर आदमी को कोशिश करनी चाहिए। बाकी बैतुल्ला की तारीख़ से मुतालिक कुछ अर्ज़ करता हूँ।